हाय एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप अच्छे होंगे, व्यस्त होंगे, अपने काम में मस्त होंगे। आज इस वीडियो में अपनी हीरो बाइक सर्विसिंग के लिए जाते हुए एक टूर का दृश्य दिखाएंगे। नेशनल हाईवे का शानदार सीन। बाइक सर्विसिंग करने हेतु वर्कशॉप के लिए जाते हुए शानदार सीन। फाइनली हम वर्कशॉप पर पहुंच गए हैं। थोड़ी देर में बाइक बुकिंग करवा दी जाएगी। हाय गाइज, अब हम वर्कशॉप में काउंटर पे जाएंगे जहाँ बाइक बुकिंग होती है। बुकिंग होने के बाद कितनी देर में बाइक सर्विस करके देंगे ये बता दिया जाएगा। सर्विस के लिए बाइक की बुकिंग हो चुकी है। 2-3 घंटे बाद बाइक वापस सर्विस होने के बाद मिल जाएगी। बाइक की सर्विसिंग के लिए कम से कम 2-3 घंटे का समय लग जाएगा। इस समय का सदुपयोग करने के लिए हम पास ही गोवर्धन सागर झील है, वहाँ के लिए निकल गए हैं। थोड़ी देर में गोवर्धन सागर झील पहुंच जाएंगे। फाइनली हम गोवर्धन सागर झील के गेट पे एंटर कर गए हैं। यहाँ का शानदार सीन। ये है गोवर्धन सागर की पाल और ये है गोवर्धन सागर झील। शानदार सीन। थोड़ी देर यहाँ घूमने के बाद वापस वर्कशॉप के लिए रवाना। बाइक रिसीव करने के बाद हम गांव के लिए रवाना होने वाले हैं और हम पहुंच गए हैं। ये आरामबाग रोड, शानदार फॉरेस्ट एरिया रोड है ये। आगे सीन काफी अच्छा होगा। शानदार सीन। रोड भी काफी घुमावदार है। बड़ी सावधानी से इस रास्ते से गुजरना पड़ता है। प्राकृतिक सौंदर्य काफी अच्छा है। हम अपने घर पहुंच गए हैं। गाइस, वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब करें एवं दोस्तों को शेयर करें। थैंक्स।